प्लांट, कितने खूबसूरत प्लांट हैं। मतलब 4-5 देखिए ना कितने सारे रंग है एक ही गुच्छे के अंदर। देखिए एक ही गुच्छा है ना इसके अंदर, और गुच्छे के अंदर 3-4 कलर्स हैं। हालांकि ये थोड़े से खतरनाक होते हैं, ये मुंह के अंदर नहीं जाने चाहिए। ओके, और ये कहीं भी उग जाते हैं, बहुत ही जिद्दी प्लांट होते हैं। अपने उग जाएंगे, दूसरे प्लांट्स को उगने से मदद बिल्कुल रोकने की कोशिश करते हैं। लेकिन बहुत ही खूबसूरत इनके थोड़ा फ्लावर्स देखिए कितने अच्छे हैं, कितने मतलब एक ही गुच्छे के अंदर कितने सारे कलर्स हैं।